बर्गर लो रे, बर्गर गरम गरम बर्गर लो। ओ बंदर राजा, ये बर्गर कैसे रुपए पीस चल रहा है रे? वो मैडम किया हमें बंदर बोली, आज तेरा क्या गाड़ मार बात लेंगे। है। रुक। वेरी नाइस ओ बंदर बेटा, सीमा को क्या बोल के भगा दिया रे? उसका भाई आ रहा है, तेरा हड्डी तोड़ देगा। ये साले, क्या? मेरी बहन को छेड़ता है, आज गांड के हड्डी तोड़ देंगे। मेरे भाई को तुम नहीं जानते, वाह। वो आ रहा है पूरा बाजार उठा देगा। किसने वीडियो मेरे भाई अच्छा को लगे छेड़ा तो रे? लाइक करो, बोल। कमेंट करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब प्लीज़।